गुड मॉर्निंग गाइस, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। तो आज हम करने वाले हैं इस दुनिया की सबसे महंगी कार, द सुप्रा। गाइस, तो आज हम करने वाले हैं द सुप्रा वर्सेस मस्टैंग जीटी। एंड ये मुझे भी लग रहा है कि सुप्रा से मस्टैंग जीटी में तो लग रहा है कि सुप्रा जीतेगी, क्योंकि सुप्रा MK5 है। अगर सुप्रा MK4 होती है तो उसका भी कोई सुप्रा तो हमेशा ही जीतती है, और जीत जाए तो वही ठीक है। सबसे पहले अपन चलते हैं, सुप्रा स्पॉन कर लेते हैं। अब मुझे सबसे ज़्यादा बेस्ट तो लगती है दोनों ही, 2 4 4 गाइस, ये देखो गाइस, ये इतना अच्छा लग रहा है ना आपको। ये मेरे को है ना ब्लैक कलर में बहुत अच्छी लगती है। इस पर रेड कलर बहुत सूट करते हैं, आई नो। फिर बट ब्लू कलर की जैसी। इन दोनों गाड़ियों को चलो लेके जाते हैं अपने जगह पे। यहाँ पे हम सारी गाड़ियों की टेस्टिंग भी लेते हैं। वहाँ पे गाड़ियाँ सीख भी रहती है। वहाँ पे गाड़ी के कोई टूटने का चांस भी नहीं है। जल्दी भाग जाते हैं सुप्रा को। सुप्रा तो भगने के लिए बनी है। सुप्रा तो भगने के लिए ही बनी है। ये तो पूरे पलटे चल जाना, फिर ठीक है। ओ शिट। अब चलो अपन निकलते हैं दूसरी गाड़ी को लेके। इसको हाथ देख, गाड़ी स्कॉर्पियो है भाई, देसी गाड़ी है। इसको तो लोग ऐसे चलाते हैं या हैवी ड्राइवर बोलते रहे। क्या बवाल चीज है, हमारे यहाँ ऐसा ही चलता है, ऐसा बोलो। ये तो है हैवी ड्राइवर ही है। इंडियन और देसी दोनों मिक्स हो जाए तो इस दुनिया पूरा का पूरा अर्थ खत्म हो जाती। इसमें कोई गाड़ी नहीं है। स्कॉर्पियो और बोलेरो देसी गाड़ियों की जान, देसी लोगों की जान है। देखा जाए तो फॉर्च्यूनर है, वो क्लासिकल गाड़ी में आ जाती है, इसलिए उसको देसी गाड़ियों में कम से कम लोग यूज़ करते। जो नेता वेता होते वही यूज़ करते उसको। एंजॉयमेंट्स ऑफ शादी में होते वो यूज़ करते हैं उसको। तो फॉर्च्यूनर मेरी फेवरेट है, वन ऑफ द फेवरेट गाड़ी। जल्दी शिट कोई नहीं। चलो एक काम करते हैं, सुप्रा वर्सेस फॉर्च्यूनर करें। ये
यस गाइस, चलो हम करते सुपरा वर्सेस फॉर्च्यूनर, क्योंकि मुझे तो लग रहा है कि फॉर्च्यूनर ही जीतेगी। ऑफरोडिंग टेस्ट भी रखेंगे, एक दो गाड़ियों एक टेस्ट रखेंगे, दोनों गाड़ियाँ जीत सके, और एक टेस्ट रखेंगे जिसमें एक फॉर्च्यूनर जीत सके और एक टेस्ट अगर टाई तो, क्योंकि मुझे लग रहा है कि सुपरा एक ही टेस्ट में जीतेगी, क्योंकि क्लासिक में हमारी फॉर्च्यूनर आते हैं। एंड चलो गाइस, फॉर्च्यूनर में बैठते जल्दी, पहले फॉर्च्यूनर में स्टार्ट कर देते हैं। चलो गाइस, सबसे पहले चलेंगे ऑफरोडिंग पे, पानी में चलेंगे, क्योंकि पानी में ड्रिफ्ट देनी है गाड़ी को, ठीक है। जो गाड़ी ज़्यादा स्टेबल रहेगी वो जीतेगी, मेरे हिसाब से फॉर्च्यूनर ही जीतेगी। फॉर्च्यूनर की स्टेबिलिटी आपको पता है कितनी खतरनाक रहती है। गाइस हमारी फॉर्च्यूनर को देखो, इसके गाइस आ जाके एक और नहीं स्पॉन कर लेगी, इसमें कोई दिक्कत नहीं। दो चीज होगी, एक गॉड फॉर्च्यूनर नहीं चल रहा है, ये कैसी बात है, फॉर्च्यूनर तो चढ़ जानी चाहिए। फॉर्च्यूनर भी अलग ही है ब्रो, तो बहुत स्टाइल डलता है, मीन्स राजपूत स्टाइल्स। गाइस चलो एक सेकंड, मुझे है ना थोड़ी जगह बहुत चेंज करनी है, इसलिए बस अगर वहाँ पे आपकी सर्दी आई है तो मुझे कमेंट करना, तो यहाँ पे बहुत सर्दी आई है, आप अपनी स्टेट भी बता देना। चलो स्टार्ट करते हैं। ये देखो, ये इतनी आराम से चल पाती, फॉर्च्यूनर में दिक्कत नहीं होती, फॉर्च्यूनर को मैं टूटती भी कोई ठीक है। हाँ। Fortunately, like me. Oh my god. जब उसको टूटी हुई चलाओ, क्या वो बताए फॉर्च्यूनर की टायर होती है कि टूटी हुई है, टूटी है, वो तो आराम से एकदम आराम से चलती है, रफली इतनी चलती है फॉर्च्यूनर। और अगर सुपरा का एक भी पार्ट टूटा तो आउट है, फॉर्च्यूनर का तो आपको पता है, फिर भी उसका कांच टूटा, इसलिए उसका guys, what the speed
क्योंकि डैमेज नहीं होता इसमें। हम बता दें कि नेक्स्ट वीडियो में अगर डैम का मतलब होता है डैमेज, मुझे डैम बनने में ज़्यादा इजी होता है। वो इतनी रफ चलती है, और जो भी गाड़ी टूटी जो विनर है उसमें कि हमारी विनर है, फाइनल है। अगर वो सुपरा भी विनर रहेगी, इन चारों में से जो भी जीतेगा वो जीतेगा। इनमें से सबसे ज़्यादा पॉइंट जो गाड़ी बनवाएगी अपने हाथों वो विनर रहेगी। मुझे लग रहा है कि सुपरा बहुत रफ में चलेगी। हाय मेरा भी रूम पूरा सेट हुआ, पहले मैंने स्टार्ट कर दिया गेम। ओ भाई साहब जी, सुपर हमके 5 उनके फोन तो ज़्यादा अच्छी लगती है। बड़ी है, बहुत ही बड़ी है, बहुत बड़ी है, बहुत बड़ी है। बड़ी से कोई फर्क नहीं होता था, बड़ी था तो बहुत आया था, छोटी होकर अल्टो देख लो, सॉफ्ट देख लो, बड़े छोटे बड़े से मतलब इसका क्या है? माइनस पॉइंट जीरो।
एक मिनट थोड़ी देर एक रोड दे सॉरी इस चीज को प्लीज इग्नोर प्लीज गाइस ये बात अभी बस थोड़ी देर में आ जाएगी ठीक है मैंने यहाँ पे कुछ कोई आया हुआ है ठीक है मैंने से बात की इसमें तो इसको यूट्यूब बस तो मैं छोड़ नहीं सकता तो तेज भाग लेती है आठ बजे कोई हो गए एक आराम से डफली हो जाए This is yes. Yeah, उतार देते हैं आराम से थोड़ा आराम से थोड़ी सी और मिस्टेक कर दी थी ना सुपर आराम से स्पीड से टेस्ट करना था मैंने आते क्या था इसलिए इसका एक बन जाएगा वो थोड़ा सॉरी भाई चीज कहीं को करेंगे गाइस सॉरी हमारे घर में कोई आया हुआ है इसलिए प्लीज मैनेज करना नेक्स्ट डे मैंने फ्लैश थोड़ा सा स्टूडियो में सामान लगे थे एंड गाइस देख लो ना कल गए थे बच्चे जो कि गाँव से आए हुए ना डेथ हुई जो कि हमारे को थोड़ी देर रुक गए एंड इसलिए उनका जो टावर है वो ऐसे ही
प्लीज इसको थोड़ी देर इग्नोर कर लो एंड नेक्स्ट टाइम में ऐसी और कोई चीज़ें पर इसका ट्रू ट्रू तो क्या जो भी है